हाय एवरीवन, मेरे पास है जियो मार्ट से आया हुआ पार्सल। तो मैंने फ़र्स्ट टाइम जियो मार्ट से कुछ परचेज़ किया है। लेट्स सी कि कैसा रिसीव हुआ है। मैंने 3 पीसेस रुमाल ऑर्डर किया था कॉटन का, जिसका प्राइस था ओनली 53 रुपीज़। येस, ओनली 53 रुपीज़। एंड आई डोंट थिंक कि आजकल 53 रुपीज़ में अच्छा क्वालिटी का कुछ मिलता होगा, लेकिन प्रोडक्ट्स काफ़ी अच्छा आया है। पैकेजिंग क्वालिटी दोनों ही काफ़ी अच्छी है। मुझे तो प्रोडक्ट काफ़ी अच्छा लगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लेना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ऐसे और भी अनबॉक्सिंग वीडियोस देखने के लिए। तब तक के लिए बाय बाय।